ये वीडियो पूरी देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपके कान कितने अच्छे से काम कर रहे हैं। और जिस भी पॉइंट पे आपको ये साउंड सुनना बंद हो जाए तो समझ जाना कि आपके कान की रियल एज क्या है, यानी कि आपके कान कितने अच्छे से काम कर रहे हैं। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपके कानों की क्या रियल एज है।